जैसे कि आपको पता है, हेलो गाइस, जैसे कि आपको पता है कि ये मेरा 5वां वीडियो, और मैंने आपसे ये भी प्रॉमिस किया था कि मैं एक प्लेन भी लूँगा। मैंने हेलीकॉप्टर तो मैंने ले लिया। अब चलते हैं प्लेन लेने के लिए, और वो भी एक ही हेल्थ में लूँगा। एक ही हेल्थ में मतलब एक ही बार मरूँगा। ओके गाइस, पक्का प्रॉमिस। और अगर एक हेल्थ का प्रॉमिस नहीं कर पाया तो मैं तो दूसरी चीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। ये लेने के बाद ये वीडियो मैं थोड़ा सा छोटा बनाऊँगा, क्योंकि मैंने एक ट्रिक सीख ली कि मैं कैसे ले सकता हूँ। ओके गाइस, अब मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, और लाइक सब्सक्राइब, और जब आप सब्सक्राइब करो तो बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती जाए। वाओ गाइस, मैंने इस वाले टैंकर, इस वाले में तो इस वाले में तो प्लेन है, इस वाले में क्या? अरे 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 अरे, वाह। इसके बाद मैं लोक क्राफ्ट खेलूंगा। ओके गाइस, अरे गाइस ने मुझ पे रॉकेट लॉन्चर फेंका। लगता है 2 लाइफ में करना पड़ेगा। मेरी हाई लाइफ बहुत कम हो गई। अरे अरे, नहीं क्या? नो, यस। ओ गाइस, दूसरा रॉकेट लॉन्चर फेंका। अरे अरे गाइस, मैं तो मजाक कर रहा था जी, मैं एक ही लाइफ में करूँगा गाइस। अरे चलो ठीक है, अभी मौका है, हम जाएंगे कीड़ों की तरह। इस कीड़ों में जो एरोप्लेन को लेके आऊंगा। गाइस, हम तो करके देंगे। अब चाहे हम मरे चाहे जिंदा हो। देखो चाचा, अब मैं गई ना, मारता हूँ भाई। नहीं, परेड मचाऊंगा नहीं। मचाऊंगा तो नहीं सबको। अबे गाइस, हेलो चाचा, कहाँ पहुँचे? वाह गाइस, गाइस सॉरी, अब तो हम वीर बनेंगे। गाइस, इसने मुझे कैसे मारा? Hey you, yellow, you follow the mosquito. ओ गाइस, अब चलिए हम जाएंगे। अब गाइस, ये मेरी लाख होगा, वरना मेरा मतलब अगर मैं अभी भी फिस हो गया तो मैं भी मरूंगा। अरे गाइस, कैसे है? आप प्लीज कमेंट में ज़रूर बताना आपको शिव चैन अच्छा लगता है कि नहीं लगता। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है।
हेलो गुरमीत, हम आपके बड़े फैन हैं। वीर हूँ मैं, वीर। हम आपके फैन हैं, बहुत बड़े कहानी बड़े। हमें आपकी वीडियो बहुत पसंद आई। अरे अब मैं क्या करूँ? अरे मैं कैसे भगाऊंगा इस? नहीं, यस, पटाखट। गाइस, लेकिन हमने हेलीकॉप्टर, हाँ लेकिन हमने प्लेन तो जरूर लिया। एक और बार कोशिश करते हैं। इतना खतरनाक हेलीकॉप्टर है जितना प्लेन है भाई साहब। चलिए गाइस, थोड़ा सा क्राइम करते हैं। ये वीडियो मेरी बहुत छोटी है। इतनी शक्ति किसी में भी नहीं होती भाई। लगता है इसके लिए कुछ और करना पड़ेगा। भैंस की तरह मारो इसको। और पुलिस स्टेशन में मर गया। वाह गाइस, ओके टाटा बाय बाय। इस वीडियो में तो हेलीकॉप्टर में ढंग से नहीं ले पाया। मैं बहुत प्रैक्टिस करूंगा गाइस, और हेलीकॉप्टर ज़रूर लूँगा, वो भी अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय गाइस। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, स्मार्टी गेमर। ओके टाटा बाय बाय गाइस, ओके बाय।